अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय चैनल। आज हम एक ट्रक चेक कर रहे हैं, हीनो 300 सीरीज़ ट्रक। स्टार्टिंग प्रॉब्लम है ट्रक में, ट्रक स्टार्ट नहीं हो रहा है। डायग्नोस करते हैं, फॉल्ट कोड नहीं है। मेजरमेंट में जाते हैं, सिस्टम डिस्प्ले में जाते हैं। ये इसका सिस्टम डिस्प्ले है जी। पावर सप्लाई, वोल्टेज, इंजन स्पीड, कूलेंट लिक्विड टेम्परेचर सही है। इनटेक प्रेशर, जाल टेस्ट बहुत ही अच्छा काम करता है हीनो ट्रक्स पे। ओके, अभी हम जाएंगे जिस मेजरमेंट में। ओके, किसी भी हैवी ड्यूटी या लाइट ड्यूटी में मसलो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। ये एक्चुएट कंपोनेंट है जी। ये जी मेंटेनेंस है। सिस्टम चेक है, सिलेंडर का ऑटो टेस्ट है, फ्यूल लीकेज है, टर्बो प्रेशर है। ठीक है फ्रेंड्स, मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। किसी भी लाइट ड्यूटी ट्रक में मसला हो, सीजो या एनी अदर हीनो, मुझसे कांटेक्ट करें।